तो हेलो गाइस, कैसे आप सभी। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में ना गाइस मैं आपकी प्रॉब्लम को सोल्व करने वाला, जो कि है रीमैस्टर स्टोरी पे आपको बिल्कुल भी साउंड सुनाई नहीं देती है। तो गाइस इस प्रॉब्लम को ना मैं इस वीडियो में आपको सोल्व करके दिखाने वाला हूँ एकदम 100%। तो गाइस आप ना वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक जरूर देखना, क्योंकि गाइस अगर आपने ना एक भी स्टेप को मिस कर दिया ना तो आपकी वो प्रॉब्लम सोल्व नहीं होने वाली है। फिर आप कमेंट बॉक्स में कहोगी हमारी जो प्रॉब्लम है ना वो बिल्कुल भी सोल्व नहीं हुई है। तो गाइस उसके लिए ना सबसे पहले तो आपको होनिस्टा का जो न्यू वर्जन अभी आया है ना 9.1, तो उसे डाउनलोड करना होगा। तो गाइस उसकी जो लिंक है ना मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। होनिस्टा के न्यू अपडेट को डाउनलोड करने के लिए ना गाइस मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है। तो आपको गाइस सिंपली से उस लिंक पर क्लिक कर देना। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ना तो आप सीधे ही इस वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। यहाँ पर आपको क्लिक टू गो टू लिंक पर क्लिक कर देना। इसके बाद आप नेक्स्ट वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। एंड गाइस यहाँ पर रिडायरेक्ट होने के बाद गाइस सबसे पहले आपको फर्स्ट वाले स्टेप को कंप्लीट करना होता है। तो गाइस सब्सक्राइब चैनल पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे ना तो आप सीधे ही इस वाले पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे, जो कि मेरे चैनल का है। तो गाइस आपको ना सिंपली से इस वाले पेज पर जो सब्सक्राइब का चैनल है ना उसको सब्सक्राइब कर लेना है। तो गाइस सब्सक्राइब करने के बाद आपको बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना है, जिससे आप सबसे पहले मेरी वीडियो को देख पाओ। उसके बाद गाइस आपको फिर से ही उसी वाली टैब पर वापस से आ जाना है। यहाँ पर आप देखोगे कि सब्सक्राइब चैनल का जो बॉक्स था ना वो ग्रीन हो चुका है। उसके बाद आपको गेट योर लिंक पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको गो टू योर लिंक पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद ना गाइस आपके सामने मेरे ऐप दो था ना तो वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइस आपको सिंपली से नीचे आते जाना है। यहाँ पर आपको जनरेट फ्री डाउनलोड लिंक पर क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद गाइस आपको 4 से 5 सेकंड का वेट करना है। जैसे आप 4 से 5 सेकंड का वेट करोगे ना तो आपका जो लिंक था ना वो जनरेट होकर आ जाएगा। तो उसके बाद में गाइस आपको फिर से नीचे आते जाना है एंड यहाँ पर डाउनलोड नाउ के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो गाइस जैसे ही आप ना होनिस्टा के न्यू वर्जन को डाउनलोड करोगे ना तो उसके बाद गाइस आपको आईडी और पासवर्ड को लॉगिन कर लेना है। आईडी और पासवर्ड लॉगिन करने के बाद गाइस आपको फ्रंट पेज कुछ इस प्रकार का देखने को मिल जाएगा। तो उसके बाद गाइस आपको सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको इंस्टाग्राम सीरीज ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद गाइस आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स में लिखना है DEV। जैसे आप DEV पे लिखोगे ना तो गाइस आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको जो पहले वाला ऑप्शन है ना एक्टिवेट डेवलपर ऑप्शन, तो इसको आपको एक्टिवेट कर देना है। फिर उसके बाद गाइस आपको ऐप को सिंपली से क्लोज कर देना है। जैसे ही आप ऐप को सिंपली से क्लोज करोगे उसके बाद आपको फिर से रीओपन कर लेना, मतलब आपको रिस्टार्ट कर लेना ऐप को। फिर से रिस्टार्ट करने के बाद गाइस आपको होम टैब पर लॉन्ग प्रेस कर देना है। तो आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन खुलना हुआ मिल जाएगा। तो गाइस अगर आपको यहाँ से नहीं खुलता है ना तो आपको सिंपली से अपनी प्रोफाइल आइकन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको ऊपर जो 3 डॉट्स दिख रहे हैं पर लॉन्ग प्रेस कर देना है। तो गाइस आप यहाँ से भी जो किया अपने डेवलपर ऑप्शन को ऑन कर पाओगे। फिर इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर जो सर्च क्विक एक्सपेरिमेंट्स लिखना है, यहाँ पर आपको लिखना है रीशेयर वीडियो माइग्रेशन। जैसे आप यहाँ पर ये टाइप करोगे ना तो गाइज आपके सामने ना कुछ इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गाइज आपको दोनों ऑप्शनों को ऑन कर देना है। फिर ऑन करने के बाद गाइज आपको फिर से ना अपने ऐप को जो कि है रिस्टार्ट कर लेना। जैसे आप रिस्टार्ट करोगे ना तो उसके बाद गाइज अभी मैं आपको जो कि है रीमैस्टर स्टोरी लगा कर दिखाता हूँ कि किस प्रकार की जो कि लगने वाली है। तो गाइज अभी मैं आपको ये स्टोरी अपनी स्टोरी पर लगाकर दिखा देता हूँ, जो कि रीमैस्टर स्टोरी। तो गाइज अभी मैं ऐड टू योर स्टोरी पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे यहाँ पर गाइज मैं क्लिक करता हूँ ना तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरी जो स्टोरी थी ना वो सक्सेसफुली से लग चुकी है, जो कि रीमैस्टर है। एंड अभी मैं आपको इसकी साउंड भी आपको सुनाकर दिखा देता हूँ। तो गाइज ये देखिए आप, जो हमारी साउंड थी ना रीमैस्टर स्टोरी पर वो बिल्कुल अच्छी तरह से आई हुई है। एंड उसके साथ में गाइज आपको जो ऊपर नाम वगैरह सब कुछ जो कि अच्छी तरह से आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइज अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करके जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। एंड गाइज अगर आप चाहते हो ना कि आपको जो न्यू होनिस्टा का अपडेट है उसमें क्या क्या फीचर आपको देखने को मिल जाएंगे तो गाइज उसके लिए मैंने एक प्रॉपर वीडियो बना रखी है, जो कि मैंने कल ही अपलोड कर दी थी। तो गाइज उसके वीडियो का भी जो कि मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको दे दूंगा। तो गाइज आप वहां से जाकर आप जरूर से चेकआउट कर लेना। तो गाइज तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।